आपके पास वन प्लस 7T है या 7 सीरीज का कोई सा फ़ोन है, तो उसके अंदर सिस्टम साउंड को कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। यानी कि किसी को आप नंबर मिलाते हो तो इस तरह से टू टू की आवाज़ आती है, या किसी चीज़ को आप टच करते हो तभी टिक टिक की आवाज़ आती है। तो इस प्रॉब्लम को आपको फिक्स करने के लिए जाना होता है सेटिंग में। नीचे की साइड जाएंगे, यहाँ पर आपको दिख जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पे नीचे की साइड जाएँगे तो यहाँ पे आपको दिख जाता है हैप्टिक एंड टून्स, इस पे आपको टैप कर देना है। ये आपका वाइब्रेशन के लिए होता है, यानी कि जो भी इस चीज़ को टच करते हो तो अगर आपको लगाना है तो इसको ऑन कर लीजिएगा। अगर आपका वाइब्रेशन हो रहा होगा तो इसको बंद कर देंगे तो आपका वाइब्रेशन बंद हो जाता है। बाकी ये दिख रहा होगा डायल पैड, इसको बंद कर लीजिएगा, जिसको भी आप नंबर मिलाते हो टू टू की आवाज़ आती है। बाकी लॉक स्क्रीन ऑन ऑफ होती है तब भी इसका साउंड आता है तो इसको बंद कर लीजिएगा। बाकी स्क्रीनशॉट, इसको भी आप बंद कर लेंगे। बाकी डिलीटिंग साउंड, यानी कि किसी भी फ़ोटो या किसी चीज़ को आप डिलीट करते हो तो उसका भी साउंड आता है, इसको बंद कर लेंगे। बाकी फिंगर एनिमेशन, इसको ऑन कर लीजिएगा, काफ़ी यूनिक लगता है तो इसको ऑन करके रखिएगा। बाकी यहाँ पे दिख रहा होगा टच साउंड, इसको भी आप बंद कर देंगे तो आप किसी भी चीज़ को आप टच करेंगे तो यहाँ पे आपका कोई भी साउंड नहीं आएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में इस तरह से सेटिंग कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।